वीडियो को लाजमी फॉलो करें, क्योंकि इसमें ये बताया जा रहा है कि आप पंखे का अगर कार्ड ख़राब हो जाए तो कौन सा सर्किट आप डालिए जिसमें बेहतर हो और अच्छा चले और लाइव भी बहुत हो। तो इसमें ये वाला सर्किट लाजमी डालिए। ये खुर्शीद फ़ैन का कार्ड है, इसमें हर पंखे में लग सकता है। तो आपका कोई सा भी फ़ैन हो उसमें ये आप कार्ड लाजमी लगाए। ये ज़्यादा महंगा नहीं होता, आसानी से परचेज़ कर सकते हैं। सेंसर वाला रिमोट होता है इसमें, और इसमें ये दिखाया जा रहा है कि लगाते कैसे है। तो आप घर में आराम से बआसानी इसको लगा सकते हैं। ठीक है, देखिए ये कार्ड लगाने का तरीका बता रहे हैं, इसलिए लाजमी वीडियो को फॉलो करें ताकि और भी इसमें दिलचस्प वीडियो आप देख सकें और सीख सकें।